दो घोड़े रखे हैं, तो ज़्यादा काम दो है तो ज़्यादा काम। हाँ इन लोगों ने कुछ नहीं रखा है, बीमारी उमारी की लगी है। बाहर से तीनों बच रहे हैं वो दिखा रहे हो तुम पैसे लेकर थोड़ा ये सब गिने गिने कैसा लग रहा वो करेगा और उसको करेगा तू क्या करेगा वो बुफल का आएगा ड्रिंक डेढ़ कितनी हो गई मार को। मेरी बीवी को 102 बकर का हिट खाएगा बकर हिट में ऑलमोस्ट 1.5 महीना है। बोल तेरे लिए 2 गहने देख लिया, किसी मंगा है। 500 सीटी बेचनी पड़ेगी वीडियो में बोल जा, वीडियो में बोल जा। भाई ये बोलू भाई आपके लिए